ये बच्चा है, आपको देख करके छोटा लग रहा होगा, छोटा भांपने की गलती मत कीजिएगा। ये छोटा पैकेट बड़ा धमाका एक कहावत होती है, उसे ये चरितार्थ करता है बच्चा। जब आप इसकी आवाज़ सुनेंगे, आवाज़ में क्या है वो आपको बताते हैं। ये एक ऐसा बच्चा है जो तकरीबन 50 कलाकार और कई जीव जंतुओं की आवाज़ें निकालता है, वो भी एकदम हूबहू। नाना पाटेकर जी ऐसे बोलते हैं जी। अच्छा है अरे कंट्रोल अच्छा है। और राजकुमार जी, अरे जानी हम तुझे गोली मारेंगे और जरूर मारेंगे, और वो गोली मेरी होगी, बंदूक मेरी होगी और जगह मेरी होगी। और जानवरों में कुत्ता का जी। कुत्ते का बच्चा का, और जब कुत्ते को चोट लग जाता है तो ऐसे बोलता है। और घोड़ा का जी। गधा का, भेड़िया का, कोयल का, कबूतर का, जनती जे जरल जइबू अग में दहेज के, जनती जे जरल जइबू अग में दहेज के, पाप नहीं करती बेटी ससुरा में भेज के, पाप नहीं करती बेटी। और एक और फिल्म का नाम नहीं याद है, हीरो नंबर 1। घर में बा केहू नर चाहे मादा, आयो दादा कपड़ा बाया धा पैंट बुतुल भी का। जब लड़कियां चिल्लाती है माँ, खेसारी लाल चिल्लाते हैं माँ माँ माँ, और जब हम सीधे चिल्ला रहे तो तुम क्यों चिल्ला रही हो माँ? अरे वो कहा है ना हमारी माँ नहीं है, इसलिए थोड़ा सा इमोशन जग जाता है। माँ माँ। नमस्कार, इस वक्त आप खबर 247 देख रहे हैं और हमारी टीम पहुंची है बिहार के मुजफ्फरपुर जिले के कांटी थाना अंतर्गत एक गांव है। गांव का नाम है अर्रा, और इस गांव में एक ऐसे हुनर की हमने तलाश की है जिसे आप सुनेंगे तो हंसेंगे भी और सोचने पर विवश हो जाएंगे कि एक नालंदा का छोटा सा लड़का कैसे सिर्फ मुख्यमंत्री के सामने बोल करके इतना वायरल हो गया, जबकि उसमें एक्स्ट्रा कुछ टैलेंट था नहीं, बस उसमें हिम्मत थी कि वो मुख्यमंत्री के सामने कुछ सच्चाई उगला और जिससे मीडिया कर्मी उसे वायरल कर दिया जाकर वहाँ पर। और जो ओरिजिनल हुनर है उनसे हम आपको मिलवाने जा रहे हैं। ये बच्चा है, आपको देख करके छोटा लग रहा होगा, छोटा भांपने की गलती मत कीजिएगा। ये छोटा पैकेट बड़ा धमाका एक कहावत होती है, उसे ये चरितार्थ करता है बच्चा। जब आप इसकी आवाज़ सुनेंगे, आवाज़ में क्या है वो आपको बताते हैं। ये एक ऐसा बच्चा है जो तकरीबन 50 कलाकार और कई जीव जंतुओं की आवाज़ें निकालता है, वो भी एकदम हूबहू। हम आपको इनसे सुनवाएंगे। हम जिसका नाम लेंगे ये बच्चा उसी का हूबहू कॉपी करेगा और आवाज़ निकालेगा सेम उसी की तरह। बाबू, आपका नाम क्या है? अंश मिश्रा। अंश मिश्रा। पढ़ाई लिखाई भी करते हैं आप? जी। किस क्लास में है? 6। स्टेज शो भी करते हैं अपनी आवाज़ को लेकर के? हाँ। कुछ आवाज़ हमें सुना करके दिखाइए, किस किस का निकालते हैं आप? लालू यादव जी, हम एक एक करके बोल कर आवाज जी सुनाइए। लालू यादव जी ऐसे बोलते हैं जी। ओ बुर्बक, जब तबला बजेगा ढिन ढिन तो एक आदमी बैठेगा ढिन ढिन, मारम लोड पर चढ़ रहा है पुल पर, लकड़ा गल छुए ने में ढका बलम कर कटा चल परवानो और मोटे जी जो शांति से बोलने से करना पड़ रहा है। और हमको स्मार्ट सिटी नहीं, हमको स्मार्ट गांव चाहिए। और अखिलेश यादव जी, भाइयों मैंने कहा आपको यूपी में कहीं भी विकास देखना हो हमारे रथों में आइए, वहाँ पे भी विकास नहीं किया तो अपने बेटे का नाम विकास रखिए, फिर आपको आंगन में विकास मिलेगा। शाहरुख खान जी, काजल तुम्हें छोड़ के मर जाना मैं यहाँ। सनी देओल जी, ओ गाते ये मजदूरों का हाथ है, पड़ता है ना आदमी मरता नहीं उड़ जाता है। धर्मेंद्र जी, कुत्ते मैं तेरा खून पीसूंगा कुत्ते। बसंती, तुम इन कुत्तों के सामने मत नाचना बसंती, मत नाचना। और रवि किशन जी, बाबू बाबू जिंदगी सुन बाबू फिर कमान। और जी, इनसे हम और आगे आवाज़ सुनेंगे पक्षी पंक्षियों की, लेकिन इससे पहले इनके पिता से हम मिलवाते हैं आपको। आपका नाम क्या है? मनोज मिश्रा। क्या करते हैं आप? हम तो ट्रक चलाते थे जी। अभी नहीं ट्रक चला रहे हैं। ये बाबू लोग को थोड़ा अति कर रहे हैं। जी। ये मीडिया लोग भी आ रहे हैं
तो इनको तो काम मतलब करना पड़ेगा ना। जी। अभी ट्रक नहीं चला रहे हैं, यही काम कर रहे हैं। कैसा लग रहा है जब आपके बच्चे के पास इतने मीडिया कर्मी पहुंच रहे हैं? आपका बच्चा बहुत अच्छा, बहुत अद्भुत अच्छा। बच्चा है। हम तो चाह रहे हैं कि जितने ज़्यादा हो हमारे यहाँ पहुँचे। अभी तक तो कोई आदमी मीडिया लोग भी बाकी पहुँचे और तो कोई आदमी पहुँचे नहीं अभी। और देश का नाम होगा, हमारे बिहार का नाम होगा, यही होगा। तो ऐसे हुनर की तलाश सरकार या फिर जो कलाकार हैं वो नहीं करते हैं, जी, तो उनके लिए आप क्या कहेंगे? हम कहेंगे कि हम इसको मिला जाए, इसे हम कह रहे हैं कल देश मुख्यमंत्री जी से भी कर रहे हैं, जी। देश के माननीय मोदी जी से भी कर रहे हैं कि इस बच्चे को हुनर देखा जाए। एक गरीब बालक, एक ड्राइवर गरीब का बच्चा है, जी। हमारे घर की तलाशी लिया जाए, हमारे बारे में देखा जाए कि हाँ कितना गरीब है, क्या है बच्चे में। ये मतलब ईश्वर का दिया हुआ है, बहुत टैलेंट है जी। हाँ, टैलेंट तो दिख रहा है। और आपका बच्चा यदि एक दिन बहुत नाम करेगा उसमें आपको कैसा लगेगा? बहुत खुशी, बहुत देश का नाम हम चाह रहे हैं कि जितना जल्दी हो इस देश का नाम कर जाए, बिहार का नाम हो, पूरे भारत का नाम रोशन करे। जब कहीं से फोन आता है कि हमें अंश चाहिए वो स्टेज शो करने के लिए या फिर इंटरव्यू के लिए, उस समय कैसा फील बहुत होता है? खुशी, बहुत खुशी। हम तो सोचते हैं कि हमारे यहाँ बहुत आदमी मतलब बहुत खुशी, अब क्या कहें। मम्मी हम जो है दोनों आदमी बहुत सब लोग खुश हो जाते हैं, अंश भी खुशी हो जाता है। जी। अंश बाबू से कुछ और आवाज हम सुनेंगे, नेताओं की ही पहले सुनेंगे, उसके बाद पक्षी और पंक्षियों की सुनेंगे। नाना पाटेकर जी ऐसे बोलते हैं। जी। अच्छा है, अच्छा है। अरे हाँ, ये ला ला ला, कंट्रोल कंट्रोल, अच्छा है, अच्छा है। और राजकुमार जी, अरे जानी हम किसे गोली मारेंगे और जरूर मारेंगे, और वो गोली मेरी होगी, बंदूक मेरी होगी और जगह मेरी होगी। और जानवरों में कुत्ता का जी। कुत्ते का बच्चा का, और जब कुत्ते को चोट लग जाता है तो ऐसे बोलता है। और बकरी का और घोड़ा का, जी। गधा का, भेड़िया का, जी। और पक्षी का आवाज, मुर्गी का, और छुरछुरिया है जो बारिश के मौसम में आती है तो ऐसे बोलती है। कोयल का, कबूतर का, मोर का, बच्चा का, बच्चा जब रोता है तो ऐसे बजाता है। और बिल्ली का, और ट्रेन का, ट्रेन का एक बार और ट्रेन का सुनाइए तो। और कौआ का। अच्छा, जब आप खाली मैदान में कौवे की आवाज निकाले तो क्या बहुत सारे कौवे आ सकते हैं? जी, मेरे नानी घर एक पेड़ है, उस पे छत पे जाकर हम गाना गाते थे, चाहे पक्षियों का आवाज निकालते थे, तो वहाँ पे पक्षी बहुत सारे आकर उस पे बैठे थे। अच्छा, आप चूंकि बिहार में हैं तो भोजपुरी भाषा से अवगत होंगे ही, भोजपुरी भाषा जानते होंगे। भोजपुरी इंडस्ट्री में आप किसे अपना आदर्श मानते हैं, रोल मॉडल? आदर्श तो सभी है, जी। हम सभी को मानते हैं आदर्श, पर खेसारी लाल यादव जी के राह पर चल के हम उनके जैसा बनना चाहते हैं। खेसारी लाल यादव जी को आप फॉलो करते हैं, उनका कोई गाना आपको याद है? जी। नहीं। जान गईनी हो जान, जान गईनी जान, जान गईनी हो जान, जान गईनी जान, जान गईनी हो जान, जान गईनी जान। प्यार नहीं खेली खल, प्यार नहीं खेली खल, हाथ के लकीर में नहीं खुदा कदीर में जान। प्यार नहीं खेली खल, हाथ के लकीर में नहीं खुदा कदीर में जान। दिल टूट लागी कोनो होला ना आवाज हो, फिर कैसे सुनी जमाना
हो जइबू दोसर के तू कुछ दिन के बात बा, दिल पगल रोई दीवाना, सतरंगी सपना सजन के मनवा सजावे लागल, पिया मिलन के प्यासा जिया में नया नया बजागल। हो सीख ले हब हम भी, हो सीख ले हब हम भी, कम में हंसे के रुआना, अब जिए के पड़ी पीड़ितिया के पीर में, नई खुदा कदीर में जान। बिहार सरकार के जो कला मंत्रालय विभाग है और जो संबंधित अधिकारी है, उसके अलावा जो भोजपुरी इंडस्ट्री के बहुत बड़े बड़े सुपरस्टार हैं, उनसे हमारी निवेदन है कि आप ऐसे टैलेंट की कदर करें और इन्हें कोई अच्छा सा प्लेटफॉर्म दें, जिनके चलते ये देश में ही नहीं पूरी दुनिया में अपना नाम रोशन कर सके और अपने पिता का नाम ऊंचे दर्जे पर अव्वल कर सकें। हम आपको एक डायलॉग देंगे, उसका आप किसी की आवाज़ में सुनाइए। दो चुटकी सिंदूर की कीमत तुम क्या जानो रमेश बाबू, ये औरत का सिर का ताज होता है। लालू यादव जी की जी। आवाज में। अरे बकला, दो चुटकी सिंदूर की कीमत तुम क्या जानो रे रमेश बाबू, औरत के सिर का ताज। औरत के सिर का ताज होता है पूर्वक, मारो लोल पट्टा है पूर्वक। क्या कहेंगे कि जब झूलना पर बैठेगा लागल झूलने में ढका बुलम कलकत्ता से। अब पुष्पाराज झुकेगा नहीं। लालू यादव जी की आवाज जी, में। ओ बकला, ये पुष्पा झुकब ना। ऐसे को नाना पाटेकर कैसे बोलेंगे? अच्छा है, अच्छा है। अरे पुष्पा झुकेगा नहीं, झुकेगा नहीं। और इनके नाना पाटेकर जी का एक आवाज जी। अगर मेरे मौत का तमाशा देखना है, ये भाई मुझे फांसी पे चढ़ाएगा, आप जुबान मारेगी, आंखें मारेगी। जितने लोग देख रहे हैं वो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ताकि ये बच्चा काफ़ी नाम रोशन करे। कोई एक गाना और सुनाइए। जी, पवन सिंह जी जी। का। गली गली घूमला हो मन के भवरवा, मिले नहीं इची को करा। गली गली घूमला हो मन के भवरवा, मिले नहीं इची को करा। उछिले तोहर से पूरा बयरिया, कहाँ बारी धनिया हमार। उछिले तोहर से पूरा बयरिया, कहाँ बारी धनिया हमार। इन बच्चों को आप देख लीजिए, ये बहुत बड़ा तबला वादक है और इसको तो आपने देख ही लिया है, ये टैलेंट का एक बड़ा पुरिया है। ऐसे बच्चों जी सरकार से गुहार लगाना चाहेंगे, बहुत गरीब है सर, आके मिले, सरकार हमको ऑफर दिए। बच्चा को शिक्षा चाहिए, इसको शिक्षा, गरीब आदमी है, कोई मेम तो लेके पढ़ा रहे हैं, आगे सिखाने वाले संगीत सिखाया जाए इसको, जी सिखाकर आगे मुझे इसको, चाहे स्टार लोग से भी निवेदन कर रहे हैं जी। कि बहुत गरीब है, बहुत गरीब, एक ड्राइवर पिता का बच्चा है, इसको देखा जाए, मिला जाए, बहुत गरीब है। भगवान ईश्वर का दिया हुआ है, माँ सरस्वती दिए है, हनुमान जी दिए हैं, इसको आगे में बढ़ाया जाए, हम यही चाहेंगे। इस बच्चे को ऐसी परवरिश मिली है कि ये बच्चा कहीं बिना ट्रेनिंग के मोबाइल से ही सीख करके इतना कई कलाकारों की आवाज़ निकालता है और पशु पक्षियों की आवाज़ निकालता है। सरकार के जो संबंधित अधिकारी है, माननीय नीतीश कुमार जी के जो अधिकारी वगैरह हैं खेल से और कला से संबंधित, उनसे हमारा आग्रह है कि आप मुजफ्फरपुर के इस गांव में आकर के किसी भी अधिकारी को भेजिए और यहाँ इस बच्चे से एक बार मिलवाइए। आपके आंखों में भी आंसू आ जाएगा कि ऐसा बच्चा भी इस दुनिया में हो सकता है। और जो खेसारी लाल यादव है, ट्रेंडिंग स्टार, स्टेज पर इसको गाने नहीं दिया जाता था। अच्छा, कोई कोई व्यास जो है सोचते हैं कि पैसा ये अंश लेके चला जाएगा, 200-400 पड़ता था, वो भी छीना गया, बीच में हम बंद कर दिए। कहीं कहीं बोला कि पापा अब नहीं गाएंगे, हम ऐसी करते करते अपने सीखेंगे, गाएंगे, आगे मुझे जाएंगे। और व्यास लोग गाने, जितने भी हम वीडियो बनाए हैं, 1 बजे के बाद हमको चांस मिला है, इसको वीडियो बनाए, सेंटर फ्रेश खिलाते थे, चॉकलेट खिलाते थे। आँख में अब क्या कहें, आंसू आ जाता है, अब तो भगवान जाने, भगवान पर कह रहे हैं हे प्रभु, यही है। ये बच्चा खेसारी लाल यादव जी को फॉलो करता है, तो खेसारी लाल यादव जी इसके वीडियो को एक बार देखिए और इस पर ध्यान दिया जाए। जैसे आपने नेपाल की सौम्या पोखरेल को काम दिया था, उसी तरह इसे बढ़िया ट्रेनिंग की आवश्यकता है, जिससे ये बहुत आगे जा सकता है और अपने पापा का नाम रोशन कर सकता है। आप इसके चैनल AUM एंटरटेनमेंट, भोजपुरी एंटरटेनमेंट को फॉलो और सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमारे चैनल खबर 247 को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।
इंस्टाग्राम पर भी ये छोटा सा बच्चा है, वहाँ जाकर इसको फॉलो कीजिए और इसके रील्स को वहाँ लाइक कीजिए। वीडियो में आप बने रहिए, आगे भी हम आपसे मिलते रहेंगे। जय हिंद। कि प्यार में तोहरा पिटल बानी घर से, कि प्यार में